पाणीपाग को नहीं आसला बड़ खबर। आगामी 2 दिन पर राज्य में हेब प्रबल वर्षा। 3टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी। राज्य में जारी रही वर्षा। घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में तुहा को तुहा वर्षा जारी रही। उत्तर ओडिशा और तत्संलग्न अंचल में स्पष्ट घूर्णिबलय प्रभाव में आभ्यंतरीण ओडिशार और छत्तीसगढ़ पर्यंत रही। प्रभाव में आगामी 2 दिन पर्यंत राज्य में प्रबल वर्षा पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग केन्द्र। आगामी 24 घंटे प्रबल अति प्रबल वर्षा पाई 3टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग केन्द्र। ढेंकानाल, कटक और अनुगोल जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि। प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना थिबा जिला मानकरे किछि स्थान में पहाड़िया अंचल में भूस्खलन सहित तलिया अंचल में पानी जमिवा आशंका थिबारु सतर्क कर दैछि और रास्ता कच्चा घर क्षतिग्रस्त होई पारे। पानी जमिले निष्कासन पाई व्यवस्था करने को परामर्श दिया जाइछि। प्रबल वर्षा संभावना थिबा 17टी जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग केन्द्र। आसंता काली प्रबल वर्षा पाई 14टी जिला को 26 तारिख में 10टी जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग केन्द्र। तेबे आपणक जिले में वर्षा हेउछि कि नहीं कमेंट माध्यम जनवाक अनुरोध। ता सहित आम चैनल को सब्सक्राइब करने जमारू भूलिबेनि। धन्यवाद।